नमस्ते दोस्तों। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। अपने अपने ज़िंदगी में खुश रहिए और मस्त रहिए। दोस्तों मैं भी अच्छी। आज मेरे घर दावत आई है तो मुझे तो खाना बनानी नहीं है, क्योंकि मेरे बड़े पापा की लड़के की बाराती निकलेगी आज। तो आज मैं वहीं जाऊंगी तैयार होके। दोस्तों आज मैं लहंगा पहनने वाली हूँ। आप कमेंट में बताना कैसी लग रही हूँ। कभी पहनी ना हूँ क्योंकि मोटी हूँ ना, इसी की वजह से। तो आज मैं ले आई हूँ खरीद कर, आकि मैं पहनूंगी बारात के लिए। बर्तन साफ कर लेती हूँ और कपड़ा थोड़ा सा है, कपड़ा धो के उसके बाद से तैयार होके हम सब जाएंगे वहीं। इतने सारे बर्तन है दोस्तों, तो बर्तन और कपड़े धो लेती हूँ, उसके बाद से मैं तैयार होंगी। दोस्तों आगे मैं कपड़े सरफ में डाल के गूंथ देती हूँ कि फूलते रहेगा, तब मैं बर्तन साफ कर लेती हूँ। दोस्तों मैं सरफ डाल दी, इसमें कपड़े डाल देती हूँ एक एक करके। तो इतनी सारी बर्तन है, मैं जल्दी जल्दी साफ कर लेती हूँ, उसके बाद से मुझे तैयार भी होनी है। बर्तन धो ली, अब ये कपड़े भी धो लेती हूँ और उसके बाद से ये डाल देती हूँ सूखने के लिए। दोस्तों मैं जल्दी जल्दी कपड़े धो रही हूँ, लेकिन इस समय की मौसम की कोई गारंटी नहीं है कि अभी तुरंत बारिश होती है और तुरंत घाम भी हो जाती है। ऐसा ना हो परेशान होने के ही समय में बारिश होने लगा तो सब हम लोगों की धरे धरे और शौक सब चली जाएगी। दोस्तों मेरा सब काम खत्म हो गया, मैं नहा लेती हूँ, नहा के रेडी हो जाती हूँ क्योंकि हमें परछावन करने जाना है।
पैसे उड़ा के लो भाई लेके चलो और ना सुना चेहरा का चिल लिया सुंदर हम बतिया तने डाल भाई बस में माने कौन सी होई हमरा तो ई कौन थी 10 रुपया ओए छोटू एकदम बोला